हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आबिद एके एंड वेलकम टू टेक्सोर। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके MI रेडमी के किसी भी फ़ोन में स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, ऑडियो नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहे हैं आपके स्पीकर से, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो यहाँ पर इसे सही करने के लिए देखिए, ध्यान से मेरी बात सुनिए। यहाँ पर एक हार्डवेयर इशू होता है और एक सॉफ्टवेयर इशू होता है। तो पहले मैं सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इशू आपको उसका फिक्स बताऊंगा, फिर हार्डवेयर का फिक्स बताऊंगा। तो सॉफ्टवेयर के लिए सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं और यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट। तो यहाँ पर मेरी बात ध्यान से सुने। मेरे पास सैमसंग का फ़ोन था और अभी भी है। तो सैमसंग के फ़ोन में मुझे कई बार साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आई थी। तो सैमसंग के फ़ोन में, वीवो के फ़ोन में, ओप्पो के फ़ोन में एक ऑप्शन होता है रीसेट सेटिंग्स का। उससे आपका डेटा डिलीट नहीं होता है, बस सेटिंग्स रीसेट होती हैं। तो वो करने से साउंड की प्रॉब्लम सही हो जाती है। बट MI के फ़ोन में रीसेट सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है, ओनली ये ऑप्शन मिलता है फैक्ट्री रीसेट का। तो आपको ये करने से पहले अपने फ़ोटोज़, अकाउंट्स, कॉन्टैक्ट सबका एक बैकअप ले लेना है। बैकअप ले लें और उसके बाद आप इरेज ऑल डेटा करें। तो जो भी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पर सही हो जाएगी और आपका स्पीकर वर्क करने लगेगा। कभी कभी परमिशन रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, इसकी वजह से आपका जो भी स्पीकर है वर्क करना बंद कर देता है। बट अगर इससे सही नहीं होती है तो आपके फ़ोन में एक हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है। हो सकता है आपके स्पीकर में पानी चला गया होगा, आपका फ़ोन कहीं पर गिर गया होगा, ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो अगर आपका फ़ोन वारंटी में है तो आप सर्विस सेंटर में जाकर उन्हें बोल सकते हैं अपने आप आपका स्पीकर काम करना बंद कर दिया है, तो वो आपको फ्री में उसे रिपेयर करके दे देंगे। बट वारंटी में नहीं है तो आपको यहाँ पर रिपेयरर की शॉप में जाना होगा। वो 300 से 350 रुपये लेगा इसे रिपेयर करने के। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। टेक्सोर को सब्सक्राइब कर दें।